नमस्कार। डे नाइट इंडिया टीवी के सभी दर्शकों को और देशवासियों को दिवाली के पावन पर्व पर हम लोग जो है वो शुभकामनाएं दे रहे हैं और कामना करते हैं कि जो हमारे दर्शक हैं और जो देशवासी हैं उनके घरों में, उनके कारोबार में सुख शांति बनी रहे, सुख समृद्धि बनी रहे, धन समृद्धि बनी रहे और पूरे वर्ष जो है वो सुख शांति उनके घर के अंदर बनी रहे। और डे नाइट इंडिया टीवी बार बार बोलता है और जनता से बार बार अपील भी कर रहा है कि हम लोग जो है अपनी सोच को यदि हम सकारात्मक बना लें तो हमारे घरों के अंदर जो है वो जो नकारात्मक ऊर्जा है कभी हमारे घर के अंदर प्रवेश नहीं करेगी और जो हमारे जो घर हैं और जो हमारे कारोबारी संस्थान हैं वहाँ पर हमेशा जो है वो सुख शांति बनी रहेगी, सुख समृद्धि बनी रहेगी। एक बार फिर से डे नाइट इंडिया परिवार की ओर से हम दिवाली पर अपने दर्शकों को और जो हमारे देश के जो देशवासी हैं उनको सबको दिवाली की शुभकामनाएं दे रहे हैं। खास तौर से हम जो हमारे जो सीमा के ऊपर जो जवान हैं, जो जवान जो सीमा पर हमारे देश के नागरिकों की रक्षा कर रहे हैं, उन जवानों के लिए जो है डे नाइट इंडिया टीवी जो है वो बहुत बहुत जो है उनको बधाई दे रहा है, बहुत बहुत शुभकामनाएं भी दिवाली की दे रहा है और ईश्वर से ये कामना कर रहा है कि जो हमारे जो जवान हैं, जो सीमा पर तैनात हैं, जो हमारे देश की सीमाओं की लगातार रक्षा कर रहे हैं, उनके घर में, उनके परिवारों में हमेशा सुख शांति बने रहे, सुख समृद्धि बने रहे, धन समृद्धि बने रहे। डे नाइट इंडिया परिवार दिवाली का उत्सव, दिवाली का पूजन 7 नवंबर बड़े धूमधाम से पूरे देश भर में दिवाली उत्सव मनाया गया। दिवाली का पूजन हुआ। ये रंगोली शानदार सहारनपुर से शानदार दिवाली की तैयारी शाम का बाद शाम को रंगोली बनाते हुए, दीप जलते हुए रंगोली पर शानदार शाम को दिवाली का पूजन की तैयारी पूरे जोरदार ढंग से पूरे देश भर में हुई। रंगोली इंडिया परिवार में दिवाली का पूजन शुरू हुआ और गणपति, लक्ष्मी जी, सरस्वती और डे नाइट इंडिया परिवार जय गणेश देवा, माता की पार्वती पिता महादेवा। लड्डुन का भोग लगे संत करे सेवा, लड्डुन का भोग लगे संत करे सेवा। जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा, माता की पार्वती पिता महादेवा। एक दंत दयावंत चार भुजाधारी, एक दंत दयावंत चार भुजाधारी। मस्तक सिंदूर सोए मूसे की सवारी, मस्तक सिंदूर सोए मूसे की सवारी। जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा, माता की पार्वती पिता महादेवा। अंधन को आंख देत कोड़िन को काया, अंधन को आंख देत कोड़िन को काया। बाजन को पुत्र दे निर्धन को माया, बाजन को पुत्र दे निर्धन को माया। जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा, माता की पार्वती पिता महादेवा। लड्डुन का भोग लगे संत करे सेवा, लड्डुन का भोग लगे संत करे सेवा। जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा, माता की पार्वती पिता महादेवा। हर चढ़े फूल चढ़े और चढ़े मेवा, हर चढ़े फूल चढ़े और चढ़े मेवा। लगे संत करे सेवा, लड्डुन का भोग लगे संत करे सेवा। जय गणेश जय गणेश देवा, माता की पार्वती पिता महादेवा। दीनन की लाज रखो शंभु सुतवारी, दीनन की लाज रखो शंभु सुतवारी। कामना को पूरी करो जग बलिहारी, कामना को पूरी करो जग बलिहारी। जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा, माता की पार्वती पिता महादेव। लक्ष्मी माता तुमको निस दिन सेवते, तुमको निस दिन हरे विष्णु विधाता। ओम जय लक्ष्मी माता। ब्रह्मा रुद्र कमला ही तू ही
ही जग माता, मैया तू ही जग माता। सूर्य चंद्रमा जावत, सूर्य चंद्रमा जावत, नारद ऋषि गाता, ओम जय लक्ष्मी माता। दुर्गा रूप निरंजन सुख संपत्ति दाता, मैया लक्ष्मी माता। जो कोई तुमको ध्यावत, जो कोई तुमको ध्यावत, रिद्धि सिद्धि धन पाता। ओम जय लक्ष्मी माता। तू ही पाताल निवासिनी, तू ही शुभ दाता, मैया तू ही शुभ दाता। कर्म प्रभाव प्रकाशनी, जगनिधि के त्राता। ओम जय लक्ष्मी माता। जिस घर तेरा वास, तू ही मैं गुण गाता। ओम श्री गणेशाय नमः, ओम लक्ष्मी माताय नमः, ओम सरस्वती माताय नमः, ओम श्री गणेशाय नमः, ओम लक्ष्मी माता नमः, ओम सरस्वती माताय नमः। अब दिवाली पर जो है वो गणेश जी की जो है विशेष जो है पूजा अर्चना की जाती है, माता लक्ष्मी की पूजा अर्चना की जाती है और माता सरस्वती को जो है वो पूजन किया जाता है। और गणेश जी को इसलिए क्योंकि जब भी हम कोई अच्छा काम करते हैं, बड़ा काम करते हैं या जो शुभ काम करते हैं, तो सबसे पहले जो है वो गणेश जी को जो है वो पूजन किया जाता है, क्योंकि हर पूजा का जो प्रारंभ है वो गणेश जी से किया जाता है। और उसके बाद साथ में माता लक्ष्मी जी हैं और धन की देवी हैं, उनका जो है वो उनको भी जो है दिवाली के अवसर पर जो है वो उनका हम विशेष पूजन करते हैं। और उसके साथ साथ जो है माता सरस्वती जो कि ज्ञान की देवी है, सरस्वती हैं, उनका भी हम जो है पूजा अर्चना करते हैं। इस तरीके से पूरा दिवाली के अवसर पर जो है हम लोग पूरा गणपति महाराज हुए, हमारे गणपति देव हुए, और उसके अलावा माता लक्ष्मी हुई, माता सरस्वती, इस तरीके से तीनों देव जो हैं हमारे घर के अंदर, हमारे कारोबार के अंदर पूरे साल भर वास करते हैं। और कहीं ना कहीं ये लोग हमारे घर में, हमारे कारोबार में, हमारे दफ्तरों में वास करते हैं। उसके चलते जो है वो हमारे परिवार में और कारोबार में हमेशा जो है वो खुशियाँ बनी रहती है और वहाँ कुछ समृद्धि बनी रहती है, धन समृद्धि बनी रहती है। साथ ही जो है जो नकारात्मक जो शक्तियाँ हैं वो हमारे परिवार में प्रवेश नहीं करती हैं और हमारे कारोबार में प्रवेश नहीं करती हैं। और इससे कहीं ना कहीं जो सकारात्मक ऊर्जा जो है हमारे घर में, जो सकारात्मक ऊर्जा होती है वो इन नकारात्मक जो ऊर्जाओं को जो है वो घर में जो है वो परिवार में आने नहीं देती। इसलिए जो है दिवाली पे हम विशेष तौर पर जो है वो गणपति जी की जो है पूजा करते हैं, लक्ष्मी जी की पूजन करते हैं और माता सरस्वती जी की पूजन करते हैं। जैसे कि अभी हमने जो है वो गणेश जी की जो है पूजन किया और अब जो हम जो है वो गणेश विनायक जी की कहानी जो है प्रारंभ करने जा रहे हैं कि पूजन के साथ साथ गणेश विनायक जी की कहानी भी अपने आप में अहम होती है। तो एक अंधी बुढ़िया थी और जिसका एक लड़का था और लड़के की बहू थी। वो बहुत गरीब थे। वह अंधी बुढ़िया नित्य जो है श्री गणेश जी की जो पूजा करती थी। गणेश जी को साक्षात जो है वो एक दिन सम्मुख उनके आ गए और उन्होंने कहा, हे बुढ़िया माई बोलो, तुम जो क्या चाहती हो मुझसे, तुम जो चाहो सो मांग लो। बुढ़िया कहती है मुझे मांगना नहीं आता, सो क्या मांगू। गणेश जी बोले कि जाओ अपने बहू और बेटे से जो है वो पूछ लो और मांग लो। जब बुढ़िया ने सोचा कि बेटा बहू तो अपने मतलब की बातें कर रहे हैं और बातें कर भी रहे हैं, बुढ़िया ने पड़ोसियों से पूछा। पड़ोसियों ने कहा कि बुढ़िया माई तेरी थोड़ी सी जिंदगी बची है, क्यों मांगे धन और पोता, तू तो केवल अपने नेत्र मांग ले और जिससे तेरी शेष जो जिंदगी है सुख से व्यतीत हो जाएगी। उस बुढ़िया ने बेटे, बहू और पड़ोसियों की बात सुनकर घर में जाकर सोचा, जिससे बेटा बहू और मेरा सबका ही भला हो, वह भी मांग लूँ और अपने मतलब की चीज भी मांग लूँ। जब वो दूसरे दिन गणेश जी आए और बोले, बुढ़िया माई मांगो, क्या मांगती हो, हमारा वचन है जो तुम मांगोगी सो पाओगी। गणेश जी के वचन सुन के बुढ़िया माई बोली और गंभीरता से विचार किया। उसने कहा, हे गणराज, यदि आप मुझे देना चाहते हैं, मुझ पर प्रसन्न है, तो मुझे 9 करोड़ की माया दे दें, निरोगी काया दे दें, अमर सुहाग दे दें, आंखों में प्रकाश दे दें, नाती पोता दे दें और समस्त परिवार को सुख दें और अंत में मोक्ष दें। ये बात सुन के गणेश जी जो है वो
विचार करने लगे और गणेश जी ने कहा, बुढ़िया माई तूने तो मुझे ठग लिया, खैर जो कुछ तूने मांग लिया है वह सभी तुझे मिलेगा। और यूँ कहकर गणेश जी जो है वो अंतर ध्यान हो जाते हैं। और जिस तरीके से गणेश जी ने उस बुढ़िया माई को जो है वो आशीर्वाद दिया पूजन के बाद में, वैसे ही उसके अनुसार जब हम गणेश जी की जो पूजा करते हैं, गणेश जी का पूजन करते हैं और अपने वचन के मुताबिक जो है गणेश जी जो है वो अपने हर वक्त के ऊपर कृपा बनाए रखते हैं। इसलिए हर पूजा से पहले गणेश जी को जो है वो याद किया जाता है, गणेश जी का पूजन किया जाता है। ओम श्री गणेशाय नमः। दीपावली का पर्व जो है कार्तिक कृष्ण अमावस्या की जो है वो रात को जो है दिवाली का त्यौहार मनाया जाता है। और इस दिन जो है वो वैसे जातिक समाज जो है इस त्यौहार का जो है बहुत बड़ा महत्व होता है। और इस दौरान जो है वो सारे जो है वो व्यापारी लोग जो है अपने बही खातों की पूजा करते हैं और अपने कारोबार के जो स्थान है वहाँ पर जो है वो धूप बत्ती करते हैं, दिया जलाते हैं। कारोबार में जो है वो समृद्धि की जो है वो गणेश जी से, माता लक्ष्मी जी से, सरस्वती जी से भी उसका पूजन करते हैं और उनसे जो है वो कारोबार में समृद्धि बनाए रखने का जो है वो आशीर्वाद मांगते हैं। इस दिन जो है वो माता लक्ष्मी जो है वो समुद्र से जो है समुद्र मंथन के बाद जो प्रकट हुई थी। और इसके अलावा जो है राजा बलि जो है, बलि को जो है पाताल का राजा बनाया गया था और वामन भगवान जो है वो घोड़ी को जो है वो लेना स्वीकार किया था। इसी दिन जो है भगवान श्री राम जो है वो लंका को जो है वो विजयी करके जो है वो रावण का जो है वध करके जो है वो अयोध्या लौट रहे थे। 14 वर्ष का वनवास हुआ था, वो काट कर आए थे और अयोध्या वासियों ने इसको बड़े उत्सव के रूप में मनाया और पूरे अयोध्या को जो है वो दीपों से जो है सजा दिया, दीप जलाए गए और उस दिन जो है वो इसको दिवाली के रूप में जो है वो मनाया जाता है। और जब से जो लगातार जो है वो दिवाली को जो है दीपों का उत्सव कहा जाता है। दीपावली जो है दीप से निकल के जो है शब्द आया है और दीपावली जो है वो अपने आप में बड़ा शब्द है। और दीपावली से जो है परिवारों में, घरों में, कारोबार में खुशियाँ आती हैं, सुख समृद्धि आती है, धन समृद्धि आती है। इसके अलावा जो है वो इसी दिन जो है वो राजा विक्रमादित्य ने सिंहासन पर बैठकर जो है नवीनतम नए जो है संवत की घोषणा की थी। और इसलिए जो है वो दीपावली पर जो है विशेष तौर पर जो है वो गणेश जी की पूजा की जाती है, माता लक्ष्मी जी की पूजा की जाती है और सरस्वती जी की जो है वो पूजा की जाती है। उनके अलावा अन्य जो देवी देवता हैं उनको भी जो है वो पूजा की जाती है। और इस तरीके से जो है वो दिवाली जो है ये सब पूजन करने के बाद में जो है वो दिवाली की जो पूजा जो है वो संपन्न हो जाती है। और हमारी भी जो है वो ये डे नाइट इंडिया परिवार है जो पूरे ढंग से जो है वो दिवाली को जो है पूजन कर रहा है। गणेश जी को जो है वो जो है इनके चरणों में जो है हाजिरी भर रहा है, पूजन कर रहा है। पूरा परिवार जो है माता लक्ष्मी जी को जो है वो प्रणाम कर रहा है, पूजन कर रहा है। उसके अलावा जो माता सरस्वती है उनको जो है वो पूजन कर रहा है और उनको जो है वो चरणों में जो है अपना जो पूजन वो अर्पित कर रहा है। वो इसलिए कर रहा है कि डे नाइट परिवार जो है वो एक बड़ा परिवार, छोटा परिवार के रूप में शुरू और बड़ा परिवार बनता जा रहा है। और इसके लिए जो है वो श्री गणेश जी की जो कृपा जो है बनी हुई है, माता लक्ष्मी जी की कृपा बनी हुई है और माता सरस्वती जी की जो है वो कृपा बनी हुई है। उसके अलावा जो है मैं इस अवसर पर कहना चाहता हूँ, ये बताइए ज़रा, ये मेरे डे नाइट इंडिया परिवार के जो है रक्षक है श्री हीरापाल जी, जो हमारे बीच में नहीं है। और डे नाइट इंडिया टीवी जो है कहीं ना कहीं उनका जो है वो मार्गदर्शन में और जो उनके जीवन के जो लक्ष्य थे, जो सामाजिक जो कार्य जो वो करना चाहते थे, उसी दिशा में और उन्हीं विचारों को लेकर डे नाइट इंडिया परिवार जो है वो डे नाइट इंडिया टीवी जो है लगातार बढ़ रहा है, जनता के बीच में जा रहा है। कहीं ना कहीं सामाजिक सरोकार के जो मुद्दे जो है लगातार उठाता जा रहा है। और मैं दिवाली के मौके पर जो है वो अपना एक बार फिर से भगवान गणेश जी के जो चरणों में
अपना जो है वो प्रणाम अर्पित कर रहा हूँ, पूजन कर रहा हूँ और अपना लक्ष्मी माता जी के जो है मैं पूजन जो है वो कर रहा हूँ और माता सरस्वती जी को भी मैं पूजन कर रहा हूँ। और ये पूरा परिवार जो है वो दिल से हृदय से जो है वो उनके चरणों में जो है वो अपना आपको जो है उनका अपना पूजन जो है वो स्वीकार कर रहा है, अर्पित कर रहा है। हम लोग जो है सब लोग जो है वो हमारे जो देश विदेश की परिवार है उसके ऊपर आप हमेशा अपना आशीर्वाद बनाए रखें, सुख समृद्धि बनाए रखें, धन समृद्धि बनाए रखें, आर्थिक समृद्धि बनाए रखें और इस पूरे परिवार के ऊपर जो है अपनी कृपा जो है वो लगातार बनाए रखें। और यही आपको जो है वो हम आपसे आशीर्वाद चाहते हैं। ओम श्री गणेशाय नमः, ओम लक्ष्मी माताय नमः, ओम सरस्वती माताय नमः। सहारनपुर के यूपी से शानदार दिवाली का पूजन, गणेश और महालक्ष्मी जी की पूजा नरेंद्र भूषण परिवार के यहाँ पर सहारनपुर से शानदार डे नाइट इंडिया परिवार में शानदार दिवाली का पूजन होते हुए शानदार पूरी विधि विधान के साथ जो है सहारनपुर के इस मंडल में दिवाली का पूजन हुआ। पूरा परिवार पूजन में शामिल हुआ। नरेंद्र भूषण परिवार, उनकी पत्नी, उनके बच्चे पूरे ढंग से दिवाली का पूजन करते हुए माँ लक्ष्मी को और गणपति जी को, सरस्वती माता जी की पूजा करते, पूरे अंतर ध्यान, पूरे अंतर्मन से पूजा करते हुए पूरा परिवार अंतर्मन से पूरे ध्यान मगन पूजा करते हुए दिवाली के अलावा सोमवार को गोवर्धन पूजा का आयोजन किया गया। ग्रेटर नोएडा के में हरिंद्र भाटी के निवास स्थान पर गोवर्धन पूजा करते हुए अपनी जोर से बोले, थोड़ी क्लियर आवाज ना आ रही। पूरे ढंग से पूजा अर्चना करते हुए गोवर्धन पर्वत की पूजा करते हुए लोग पूरे परिवार के साथ, छोटे बच्चे, बड़े बुजुर्ग पूरे ढंग से गोवर्धन पूजा का आयोजन किया गया। बच्चे गोदी में पूजा अर्चना करते हुए गोवर्धन पूजा में पूरे ढंग से अपने आप को समर्पित करते हुए गोवर्धन पूजा का विशेष महत्व है। डे नाइट इंडिया परिवार में डे नाइट इंडिया टीवी के संपादक रतन दयाल, उनकी पत्नी रतन दयाल, डे नाइट इंडिया टीवी की संरक्षक सोहन देवी दिवाली पूजन के अंतिम दौर में पूजन करते हुए गणपति जी को, माँ लक्ष्मी जी को, सरस्वती जी को और डे नाइट इंडिया टीवी के जो संरक्षक हैं, जिनके मार्गदर्शन में डे नाइट इंडिया टीवी सामाजिक सरोकार को लेकर आगे बढ़ रहा है। श्री हीरापाल जी, स्वर्गीय हीरापाल जी के विचारों को लेकर आगे बढ़ रहा है और दिवाली की पूजा जो है अंतिम दौर में अपनी माता जी का आशीर्वाद लेते हुए, माता जी आशीर्वाद देते हुए अपने बच्चों को दिवाली का आशीर्वाद देते हुए, फलने फूलने का आशीर्वाद देते हुए माता जी सोहन देवी का आशीर्वाद देते हुए पत्नी रतन दयाल अब आशीर्वाद लेती हुई और पूजन जब तक पूरा नहीं माना जाता, जब तक कि आप अपने बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद नहीं दे भक्त जनों के संकट, भक्त जनों के संकट वे दूर करे, ओम जय जगदीश हरे। जो कोई सुनावे
का स्वामी दुख बिन सेवन का सुख संपत्ति घर आवे सुख संपत्ति घर आवे नार कर ओम जय जगदीश सिहारे मात पिता तुम मेरे शरण गौ मैं किसकी स्वामी शरण करूं किसकी तुम भी और न दूजा तोर करूं मैं किसकी ओम जय जगदीश हरे तुम पूर्ण परमात्मा तुम अंतर्यामी स्वामी तुम अंतर्यामी पार ब्रह्म परमेश्वर तुम सबके स्वामी ओम जय जगदीश हरे तुम करुणा के सागर तुम पालन करता स्वामी तुम पालन करता मैं मूरत कल कहानी मैं मूरत कल कहानी करो कृपा करो भरता ओम जय जगदीश हरे तुम हो एक अगोचर सबके प्राणपति स्वामी सबके प्राणपति किस विधि बिनु दया में तुमको मैं कुमति ओम जय जगदीश हरे दीप बंधु दुख हरता तुम ठाकुर मेरे स्वामी तुम ठाकुर मेरे अपने हाथ उठाओ अपने हाथ उठाओ द्वार पड़ा तेरे ओम जय जगदीश हरे स्वामी जय जगदीश हरे विषय विकार मिटाओ पाप हरो देवा स्वामी पाप हरो देवा श्रद्धा भक्ति बढ़ाओ श्रद्धा भक्ति बढ़ाओ संतन की सेवा ओम जय जगदीश हरे स्वामी जय जगदीश हरे ओम जय जगदीश हरे स्वामी जय जगदीश हरे आज दिवाली का मौका है और दिवाली के मौके के ऊपर हमारे साथ में गाजियाबाद निवासी हैं। हम उनसे बात करेंगे। आइए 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 हमारे साथ में जो है वो पूजा जी हैं। पूजा जी, पहले तो आपको बहुत बहुत स्वागत है। डेना टिंडे टीवी से आप बात कर रहे हैं। दिवाली है, डेना टिंडे टीवी आपसे जानना चाह रहा है इस बार दिवाली पे आप दिवाली को जो मना रहे हैं किस तरीके से मनाया आपने इस बार? जो दिए लाए हैं मिट्टी के और मोमबत्ती लाए हैं, क्या उसका कैसे मना रहे हैं आप? हाँ, मिट्टी के दिए जला के और मोमबत्ती जला के इस बार तो हमने कोई चाइनीज आइटम नहीं खरीदा है जी, क्योंकि यूट्यूब पे बहुत काफी सारी वीडियोस आ रही हैं कि चाइनीज आइटम ना खरीदे जी जी। और अपने स्वदेशी तरीके से दिवाली मनाएं, तो ऐसे ही मना रहे हैं बस हम भी। तो आप देशवासियों को और कुछ संदेश देंगे? सब लोगों को क्या कहेंगे कि मतलब स्वदेशी तौर पे दिवाली मनानी चाहिए? हाँ, स्वदेशी तौर पे ही दिवाली मनानी चाहिए क्योंकि इससे ना गरीब लोगों की भी सहायता होती है। वो बेचारे इतनी मेहनत करके मिट्टी के दिए बनाते हैं, मिट्टी लाते हैं और मेहनत करते हैं। अगर वो बिकेंगे ज्यादा से ज्यादा तभी तो उनकी हेल्प हो पाएगी ना। मतलब हमारा जो ये है कि मतलब हम खुशी मनाएं तो कम से कम उन लोगों के घरों में भी खुशी हो। उन जो मिट्टी के बर्तन बनाते हैं, मिट्टी के दिए बनाते हैं और साल भर इस उम्मीद में कि दिवाली आएगी और वो जो दिए बना रहे हैं उनसे जो हमारे देश में जो घर हैं, जो परिवार हैं, उनके घरों में रोशनी होगी और थोड़ी सी उम्मीद जो है वो भी रखते हैं कि उनके घरों में भी रोशनी होगी। कुछ ऐसा ही है। हाँ, बस यही सोचकर, क्योंकि मैंने एक बार यूट्यूब पे एक वीडियो देखी थी जो कि मुझे बहुत ही इमोशनल लगी जी कि एक लेडीज मिट्टी के दिए बना के बेच रही थी और उसे कोई नहीं खरीद रहा था जी। फिर तभी वहाँ पे एक बच्चा आता है तो वो उसका फोटो खींच के और लोगों में बांटता है प्रिंट आउट निकाल के जी जी। कि आप कोई चाइनीज आइटम खरीदने से अच्छा है कि मिट्टी के दिए खरीदे तो एक गरीब महिला की मदद हो पाएगी और ताकि हमारे साथ साथ वो भी दिवाली मना पाए। तो आपको प्रेरणा वहाँ से मिली? हाँ, मुझे वो यूट्यूब पे ही एक वीडियो देख के प्रेरणा मिली दिए से दिवाली मनाने की। चलिए, आपको बहुत बहुत बधाई। आप जो है स्वदेशी तौर पे दिवाली मना रहे हैं। थैंक यू। और डेना टिंडे टीवी आपके लिए जो कामना कर रहा है कि आपके परिवार में जो है पूरे साल भर जो है सुख शांति बनी रहे, सुख समृद्धि बनी रहे, धन समृद्धि बनी रहे, आपके घर में जो है वो खुशियाँ बनी रहे। चलिए, आपको बहुत बहुत बधाई। आप स्वदेशी तौर पे जो है दिवाली मना रहे हैं। आइए अभी हम और एक परिचय हमारे साथ में इस मौके के ऊपर। मराठे मराठी मराठे मतलब शिवाजी महाराज की जय।
शिवाजी महाराज की जय। क्या बात है, बहुत बहुत बधाई आपको दिवाली की। और आप डेना इंडिया टीवी से बात कर रहे हैं और दिवाली हो रही है। पहले तो बहुत बहुत शुभकामनाएं डेना इंडिया टीवी की ओर से। आपके परिवार में खुशियां बनी रहे, सुख शांति बनी रहे, सुख समृद्धि बनी रहे। और डेना इंडिया टीवी जानना चाह रहा है कि इस बार जो दिवाली जो आप किस तरीके से मना रहे हैं। इस बार हम दिवाली बना रहे हैं तो उसमें दियों का प्रयोग ज़्यादा करते हैं जी। और लाइट्स यूज़ नहीं करते हैं। पिछली बार हम जो पटाखे फोड़ते थे, अब की बार हमने कोई पटाखे यूज़ नहीं किए हैं। बहुत बहुत बधाई आपको। हमने ऐसा इसलिए किया, किसी ना किसी को तो पहल करनी होगी जी। क्यों ना वो पहल हम ही करें, इसलिए हमने इस बार पटाखे कोई भी नहीं खरीदे, सिर्फ दिए जलाए और लोगों से बस बातचीत करके अपनी दिवाली इस तरीके से मनाए। बहुत बहुत बधाई आपको। क्या कहेंगे तो और देशवासियों के लिए क्या शुभकामनाएं देना चाहेंगे दिवाली हम पर? देशवासियों को बस नहीं कहना चाहेंगे, सबको अपने देश का ध्यान रखना होगा, चाइनीज़ आइटम कम खरीदे और पॉल्यूशन के लिए पटाखे ज़्यादा ना चलाएं। नहीं, अभी जो ये जो सुप्रीम कोर्ट की जो गाइडलाइन आई है कि पटाखे जो है वो ना चलाया जाए, पटाखों से दूर रखा जाए बच्चों को, और उसको लेकर जो है पूरे देश भर के अंदर जो प्रशासन जो है इस बार जो है काफ़ी जो है वो चुस्त दुरुस्त दिखाई दे रहा है और सख्ती है। पटाखे जो है बाजार के अंदर जो है बिक नहीं रहे हैं, अगर कहीं बिके हैं तो चोरी छुपे के होंगे। लेकिन पिछले सालों के मुकाबले जो पटाखों की जो बिक्री है वो 20% पे आ गई है। 80% पटाखे जो बिकने जो है बंद हो गए हैं। और कहीं ना कहीं लोगों का क्या मानना है इसके ऊपर हम बात करते हैं। एक चीज़ और बताइए सर, ये जो सुप्रीम कोर्ट का जो आदेश है पटाखे जो है बैन करने का, इसको आप किस तरीके से देखते हैं? मतलब इसको टोटल बैन कर देना चाहिए? टोटल बैन कर देना चाहिए, क्योंकि अगर कहीं पे भी बिकेंगे तो सब लोग खरीदेंगे। एक खरीदेगा उसे देख के दूसरा भी खरीदेगा, अगर कोई एक भी नहीं खरीदेगा तो फिर दूसरा भी उससे ये सीख लेगा कि हमें भी नहीं खरीदना चाहिए, तो वो भी नहीं खरीदेगा। नहीं, जो पटाखों का जो पोल्यूशन होता है आमतौर पर वो हमारे पर्यावरण को जो है दूषित कर देता है, प्रदूषित कर देता है। और हमने देखा है कि हमारे जो परिवारों में पड़ोस में बुजुर्ग लोग रहते हैं, महिलाएं रहती हैं और बुजुर्ग जो है दादा दादी रहते हैं, नाना नानी रहते हैं, तो उनको आमतौर पर जो है वो दिल के मरीज होते हैं, दमे के मरीज होते हैं, तो उनको सांस लेने में तकलीफ होती है। तो ये मान लिया जाए कि अगर ये पटाखे बैन हो जाते हैं तो उनकी ज़िंदगी संवर जाएगी। अगर पटाखे बैन हो जाते हैं उनकी ज़िंदगी जरूर संभलेगी, क्योंकि अगर हम कोई बड़ा भी बम फोड़ते हैं तो उससे पूरा का पूरा शरीर हिल जाता है। जी जी जी, ये बात हर कोई जानता है, कंपन हो जाता है। हाँ, तो वो हार्ट के मरीज के लिए तो बहुत ज़्यादा परेशानी करता है, और जो बूढ़े लोग होते हैं उनके लिए तो बहुत ज़्यादा दिक्कत है, बहुत घातक होता है, कई बार जो है मौत भी हो जाती है, बहुत लोगों की होती है। अच्छा। और ऐसा होने के साथ साथ बहुत ज़्यादा उन्हें नुकसान होता है, जो बीमार होता है उन्हें सबसे ज़्यादा नुकसान होता है। और जो हम पटाखे फोड़ते हैं उनसे जो पॉल्यूशन निकलता है सबसे ज़्यादा दिक्कत वही देता है, और कोई चीज़ हमें नहीं देती है। तो आपका मानना है कि मतलब पटाखे बिल्कुल बैन हो जाने चाहिए? बिल्कुल बैन। पटाखे मतलब हिंदुस्तान में बनने बंद हो जाने चाहिए? हिंदुस्तान में बनने बंद हो जाने। तो प्रधानमंत्री जी को क्या संदेश दे रहे हैं, नरेंद्र मोदी जी को? वो मन की बात करते हैं, आप अपने मन की बात बता दीजिए। नरेंद्र प्रधानमंत्री मोदी जी को हम ये संदेश देना चाहेंगे कि पटाखे पूरी तरीके से बैन हो जाने चाहिए, और जो दिवाली मनाई जाए वो स्वदेशी तरीके से मनाई जाए, सिर्फ दिए जला के और एक दूसरे से बात करके, एक दूसरे सुख दुख बांट के, बस। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद और आपको बहुत बहुत बधाई डेना इंडिया टीवी के, आपके परिवार में जो है वो सुख शांति, सुख समृद्धि, धन समृद्धि बने रहे, है ना। और आप अभी पढ़ रहे हैं, क्या कर रहे हैं आप? अभी हम पढ़ रहे हैं? हाँ, स्टूडेंट हैं। चलिए, जो माता जो अपना सरस्वती जो है आपके ऊपर जो है वो ज्ञान का जो है पूरा आशीर्वाद रखे आपको, और आप जो है जीवन में तरक्की करें। चलिए, धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। मेरे प्रिय आत्मीयजन, हम सहारनपुर से संत कमल किशोर डे नाइट इंडिया टीवी के माध्यम से आप सभी को दीपावली के शुभ अवसर पर एक अनुरोध करना चाहते हैं, एक संदेश देना चाहते हैं स्वदेशी आंदोलन के बारे में, भारत की मातृभूमि के बारे में। हम लोग एक दूसरे का सहयोग करें, क्योंकि पूरा भारतवर्ष हमारा परिवार है, और इस परिवार को हमें एकजुट होकर स्वदेशी के तौर पे, अपने देश के तौर पे मजबूत बनाना है, जिससे आने वाले समय में भारतवर्ष विश्व गुरु का गौरव हासिल कर सके। आत्मीय बंधुओं, दीपावली के पावन पर्व पर आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। गंगा की गोद, हिमालय की छाया, सप्त ऋषियों की तपोभूमि, दिव्य क्षेत्र शांति कुंज हरिद्वार की दिव्य ज्योति आप सबको आलोकित करती रहे। परम पूज्य गुरुदेव वंदनीय माता जी के सुख संरक्षण में आप सभी के उज्जवल भविष्य की प्रार्थना करते हुए
माँ गायत्री से प्रार्थना करता हूँ कि आप स्वस्थ रहे, मस्त रहे, सुखी रहे। नमस्कार मेरे भाई और बहनों, आप सबको मेरी एनजीओ प्रोटेक्शन वुमेन की तरफ से और परिवार की तरफ से दिवाली की बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं। हम सबके घरों में श्री गणेश जी की और लक्ष्मी जी की मूर्तियां तो आ चुकी होंगी और पूजा भी हो चुकी होगी, लेकिन पुरानी मूर्तियों का क्या होगा? हम में से कुछ इसे प्रवाहित करेंगे तथा कुछ पेड़ के नीचे रख देंगे। वह मूर्तियां जिनकी हमने पूजा की और इनसे बहुत कुछ मांगा, इनको ऐसा कदापि ना करें। इनको एक बाल्टी पानी में थोड़ा सा गंगा जल डालकर या सादा पानी डालकर 2-3 दिन के लिए छोड़ दें। ये अपने आप घुल जाएंगी। इस जल को पेड़ों के नीचे या गमलों में डाल दें। यह मूर्तियों का सम्मानजनक विसर्जन तो होगा ही, साथ में नदियों को स्वच्छ रखने का उठाया गया सार्थक कदम भी होगा। यह हमारी एनजीओ प्रोटेक्शन वुमेन एम्पावरमेंट ऑर्गेनाइजेशन ने तो शुरू कर दिया है। अब आपसे उम्मीद है कि आप सब भी ऐसा ही करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार मित्रों, मैं अमित चौधरी, भारतीय जनता पार्टी स्पोर्ट्स संघ से महासचिव। आप सभी क्षेत्रवासियों को दीपावली व गोवर्धन की हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं। डे नाइट इंडिया न्यूज़ के माध्यम से मैं सभी देशवासियों का हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं और मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं सभी देशवासियों का जिन्होंने इस बार जो पटाखों का तिरस्कार किया व पॉल्यूशन रहित क्षेत्र बनाया। दोस्तों, अगर यही कोशिश हम आगे भी करते रहें तो हमारा देश प्रदूषण मुक्त रहेगा व आप देखेंगे जो हमारे बच्चे हैं, जो हमारे बुजुर्ग हैं, वो स्वस्थ रह पाएंगे। इसी के साथ मैं डे नाइट इंडिया न्यूज़ का हार्दिक अभिनंदन करता हूं कि उन्होंने आज मुझे मौका दिया कि मैं उनके चैनल के माध्यम से अपनी बात आप सभी लोगों तक पहुंचा सकूं। धन्यवाद।